हे गाइस, दिस इज पारुल और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है नेचर मेनिया में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को पालक उगाने का बहुत ही इजी सा तरीका बताऊंगी और पालक उगने के बाद उसका अपडेट भी जरूर दूंगी। किसी भी प्लांट को, सब्जी वाले प्लांट को उगाने में कोई रॉकेट साइंस नहीं होती है, लेकिन हाँ, अगर आप बिगनर हैं तो आप इस तरह की कुछ इजी वाली सब्जियों को ही शुरू में उगाएं, जैसे कि सरसों, पालक, मेथी, धनिया, पुदीना। तो इस तरह के मटर का प्लांट भी आप बहुत इजीली घर में प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो आज मैं आपको पालक उगाने का बहुत इजी तरीका बताने वाली हूं। मैंने ले लिया है ये पुराना टब। आपको जो है सब्जियों के लिए इस तरह के पुराने कंटेनर्स का यूज करना चाहिए। इनमें मैंने नीचे जो है ये थर्माकोल के पीसेस रख लिए हैं, जिससे कि मेरे टेरेस पर ज्यादा वेट ना पड़े। अब सबसे पहले हमें इसमें एक लेयर जो है मिट्टी की डालनी होगी, जिससे कि हमारे ये थर्माकोल के पीसेस जो है वो हिलेंगे नहीं और आपके होल्स जो है वो एज इट इज बने रहेंगे। अगर होल पे से ये हिल गए तो फिर आपका जो पानी है वो इसमें रुकेगा नहीं, बल्कि साथ साथ निकलता रहेगा। तो इसके लिए मिट्टी का प्रॉपर तरीके से एक बार डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी हम सिर्फ इसमें एक लेयर ही मिट्टी की डाल रहे हैं, क्योंकि ये कंटेनर बहुत बड़ा है। तो मैं इसे कुछ ऐसी चीज़ों से भरूंगी जो कि वेस्ट हैं और कुछ दिनों के बाद वो डिकम्पोज भी हो जाएंगे। तो मैंने ये कुछ सूखे पत्ते वगैरह रख रखे थे, बस यही मैं इसके नीचे डालने वाली हूँ। ये अपने आप धीरे धीरे डिकम्पोज हो जाएंगे, क्योंकि अब सर्दी का टाइम है तो डिकम्पोजिशन की प्रक्रिया में भी बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो हमने सबसे नीचे जो है ये डाल लिए हैं। प्लास्टिक की अगर कोई चीज़ पड़ी है तो आप उसे इसमें से निकाल दें, नहीं तो आपके पौधों को जो है थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। इसी तरीके से ये मेरे पास कुछ कटिंग्स थी। मैंने अपने कंटेनर को भरने के लिए ये नारियल के जो बाहर का हस्क होता है ना, उसको ले लिया है और उसको बहुत छोटे छोटे से पीसेस में कट कर लिया है, क्योंकि ये काफ़ी सूखा हुआ था। तो ये अच्छे से कट भी गया और बहुत छोटा छोटा सा मैंने इसको काटा है, जिससे कि अच्छे से ये डिकम्पोज हो सके। क्योंकि इसमें से जो बुरादा निकलता है असल में तो वो होता है कोकोपीट, लेकिन हमें कोकोपीट नहीं बल्कि अपने कंटेनर को फिल करना है। और क्योंकि इससे कोई नुकसान नहीं होता है, इसलिए इसको नीचे भर दिया है। और अब मैं इसे मिट्टी से भर दूंगी, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा सूखे पत्ते नहीं हैं। क्योंकि जितने भी सूखे पत्ते थे वो मैंने बाकी कंटेनर्स में भर रखे हैं, और जो बचे हुए थे उनको मैंने कंपोस्ट के लिए डाला हुआ है, और वो कंपोस्ट बनने लग रही है उनकी। तो इसलिए मैंने जो है इसको कोकोपीट से भर दिया है। आप बहुत सारी चीज़ों से भर सकते हैं, पुरानी फूल मालाओं से भी आप अपने कंटेनर को फिल कर सकते हैं। तो मैंने ये जो है मिट्टी ले ली है। अभी मैं फिलहाल एक सिंपल जो गार्डन सॉइल होती है वो ली है। फिर उसके बाद मैंने थोड़ी सी कोकोपीट डालकर ऊपर से फिर से मिट्टी डाली है और उनको अच्छे से मिक्स कर दिया है। पालक के बीजों को डालने के लिए मैंने अलग अलग थोड़ा सा गैप से 1-1, 2-2 इंच के गैप से ही गड्ढे बनाए हैं, जिससे कि पालक अलग अलग गड्ढों में पनपे। और मुझे बीच बीच में इसमें पानी डालने की और जो खाद वगैरह अगर मुझे डालनी होगी तो उसका अच्छे से एक स्पेस मिल जाएगा, क्योंकि पानी डालने में इस तरह के प्लांट्स को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो अगर आप ये ट्रिक से पालक को उगाएंगे तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। अब देखिए, गड्ढों को बहुत ज़्यादा गहरा तो करना नहीं होता है, क्योंकि जितने छोटे जो बीज होते हैं उतना ही कम गहरा आपको गड्ढा करना होता है। बाकी जो बचे हुए बीज थे वो मैंने ऊपर से स्प्रिंकल कर दिए हैं और इनको भी मैं मिट्टी से ढक दूंगी। तो 1 इंच की लेयर मुझे यहाँ पर एक सिंपल मिट्टी की लगानी है, और मैंने इसमें खाद भी मिक्स की हुई है। अपनी किचन की जो कंपोस्ट होती है ना, वो तो मैं हर एक ही चीज़ में डालती हूँ, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है और उसका साइड इफेक्ट कुछ नहीं होता है गाइज। क्योंकि वो इतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होती है, बल्कि आपके पौधों को हेल्दी रखने में बहुत ज़्यादा योगदान देती है। तो ये देखिए, पालक का मैं लेकर आई थी ये पूरा। अभी बहुत सारे पालक के बीज इसमें बचे भी हुए हैं, और मैं इन्हें टाइम टू टाइम प्रोपोगेट करती रहूंगी जैसे जैसे मेरे पास कंटेनर्स होंगे। तो ये मैंने मटर के लिए जो है छोटे छोटे से प्लांटर तैयार करे हैं, और इनमें भी मैंने इसी तरीके से मिट्टी जो है पॉटिंग मिक्स बनाया है। और इन्हें ज़्यादा नीचे नहीं दबाऊंगी, क्योंकि इनमें से स्प्राउट्स निकले हुए हैं। इन्हें मैंने रात को भिगो के रख दिया था और एक दिन मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, तो इसमें स्प्राउट्स जो है निकल गए हैं। इनका पानी निकाल कर रख देते हैं तो स्प्राउटिंग हो जाती है।
तो इस तरीके से मैंने 4-5 कंटेनर छोटे छोटे वाले पहले मटर के लिए किए हैं। अगर किसी को मटर का प्लांट चाहिए होगा तो मैं उसे यहीं से एज इट इज दे दूंगी पॉट के समेत ही, क्योंकि ये काफी अच्छा पौधा हेल्दी बनता है। अभी इसको मैंने पूरा ढका है, लेकिन ये स्प्राउट्स जो हैं ये अपने आप ही बाहर निकल आएंगे और आपका एक नया प्लांट तैयार हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैंने दो सब्जियों को कवर किया है जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इन छोटे छोटे कंटेनर्स को ना बाकी सब्जियों के बराबर में रख दूंगी, क्योंकि मटर का प्लांट अगर पौधे के बराबर में लगाओ ना, किसी भी सब्जी के बराबर में, तो वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है और एक तरह से कंपेनियन गार्डनिंग में मटर का प्लांट बहुत ज़्यादा यूजफुल रहता है। तो कंपेनियन की तरह से आप मटर के प्लांट को इन छोटे छोटे पॉट्स को मैं लगाऊंगी। वैसे तो आपको जिस पॉट में आप सब्जी लगा रहे हैं उसमें ही आपको मटर का प्लांट भी लगा देना चाहिए। अब देखिए इतना टाइम नहीं था तो मैंने कोकोपीट तो मेरे पास अभी मैंने डाली नहीं है इसमें, और इसे कंटेनर को भी मुझे नए को भरना था मटर का पौधा लगाने के लिए, तो मैंने एज इट इज डाल दी है कोको हस्क, और ऊपर से मैं इसे मिट्टी से फिल कर दूंगी, क्योंकि काफी बड़ा कंटेनर है, ये भी 20 इंच का कंटेनर है, तो इसे भी फिल करना था। तो इसके लिए भी मुझे इतना टाइम मेरे पास था नहीं कि मैं इनको कट करती। वैसे तो कट करके ज्यादा अच्छा रहता है, लेकिन कोई बात नहीं, ये भी धीरे धीरे 1-2 साल में डिकम्पोज हो ही जाएंगे, क्योंकि कोकोनट को जो है डिकम्पोज होने में काफी टाइम लग जाता है। इसलिए आपको जो है इसको एज इट इज मैंने डाल दिया है। आप ऐसे भी डाल सकते हैं, जैसे अगर आपने किसी राउंड कंटेनर को भरना है या किसी बास्केट को भरना है तो अब नीचे आप इस तरीके से लगा सकते हैं इनको। तो उसमें आपको नीचे कोई कपड़ा या फिर कोई ठीकरा वगैरह लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ती। बस इस तरीके से मैं अपने कंटेनर को भर के इसमें लगाऊंगी मटर के पौधे, और मटर के कई सारे प्लांट लगाऊंगी। अगर मुझे लगा कि इतने सारे प्लांट लगाने की वजह से पौधे में कुछ फर्क पड़ रहा है तो मैं उसमें से 1-2 प्लांट को निकालकर अलग से प्रोपोगेट कर दूंगी। क्योंकि अभी कंटेनर्स की कमी है तो मैं फिलहाल इसमें ही ज्यादातर जो है लगा रही हूँ, और इन्हें भी मैंने थोड़ा थोड़ा गैप से ही लगाया है, और जो पास पास हैं उन्हें हटा दूंगी, जिससे कि अलग अलग निकलेंगे पौधे तो ज्यादा अच्छा होता है। पास पास लगा के नहीं प्रोपोगेट होते अच्छी तरीके से। अब इनके ऊपर भी 1 इंच की मिट्टी की लेयर लगानी है, और ये बहुत ज्यादा जरूरी स्टेप होता है, क्योंकि अगर आप ऐसे ही डाल देते हैं तो फिर खुला छोड़ देते हैं तो कोई भी पक्षी आपके जो मटर है उसको निकाल कर ले जाता है, और मटर तो ज्यादातर निकाल कर ले जाते हैं पक्षी। तो इसको ढकना बहुत ज्यादा जरूरी है, और हाथों से दबाना भी जरूरी होता है। तो हाथों से मैं थोड़ा सा इसे दबा देती हूँ, जिससे कि मटर बिल्कुल अपनी जगह पर सेट हो जाए। अगर पानी भी डालूंगी तो वो इधर उधर हिलेगी नहीं, और पानी भी बिल्कुल आपको एक साइड से डालना है, जिससे कि दूसरी तरफ जो है बहकर अपने आप चला जाए, या फिर आप हाथों की मदद से ही अपने कंटेनर में पानी डालें। ये देखिए ये मेरे कंटेनर तैयार हो गए हैं, और ये देखिए मेरी सरसों जो है इतनी बड़ी हो गई है, और इसमें से मैं एक बार निकाल भी चुकी हूँ, एक कंटेनर की सरसों। अब आपको दिखा देती हूँ अपडेट। जो मैंने पालक उगाया था वो ये 2 दिन बाद का अपडेट है, और इसमें से पालक निकलनी शुरू हो गई है गाइज। अपडेट देना जरूरी था, इसलिए थोड़ी सी वीडियो भी लेट हो जाती है। तो अपडेट के साथ अगर आप वीडियो को दिखाते हैं तो वो ज्यादा इंप्रेसिव होता है, और आपको विश्वास भी एक इंसान पर बनता है कि हाँ वाकई में ये चीजें। ये देखिए जो छोटे छोटे कंटेनर्स में मैंने मटर के प्लांट लगाए थे, ये भी 2 दिन के अंदर अंदर ही स्प्राउटिंग हुई थी और बाहर निकल आए हैं पौधे। तो ये आपको अलग अलग जो है मैंने दिखा दिया है सारे। देखिए कितने पास पास जो है पालक उगी है, और बिल्कुल ये अपनी अपनी जगह पर ही उगी है, क्योंकि पानी मैंने बहुत ही तरीके से डाला था, और अभी मैं इस पर जो है काफी गीला है तो पानी 2-3 दिन नहीं डालूंगी। और ये देखिए पालक का 2 दिन बाद का अपडेट है इसका सरसों का। ये और भी बड़ी हो गई है, और इसमें से मैंने पहले भी काफी सारी निकाल ली है। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, जिससे कि आगे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। ये देखिए दूसरे कंटेनर में भी मैंने ये लगाए थे मटर के प्लांट। हाँ ये वही वाला कंटेनर है जिसमें मैंने मटर उगाई थी, और देखिए इनमें भी मटर उग गई है बहुत अच्छे से। और इसमें मैंने लगाए हैं बहुत सारे गेंदे के, और इसमें बीच बीच में मैंने पता नहीं तोरी है कि घिया है, कौन सा है, या फिर करेला, मुझे नहीं आइडिया लग रहा है, लेकिन मैंने ये बीज इसमें लगाए थे। और अब मैं इसे मिट्टी से ढक दूंगी, और मिट्टी से ढकने से ये होगा कि ये जल्दी से प्रोपोगेट हो जाएंगे। जल्दी में थी तो मैं इसे ऐसे ही स्प्रिंकल करके चली गई थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।